अटेंशन व्यूअर्स, ये वीडियो जो रिकॉर्ड की गई थी वो बाय मिस्टेक 1080p 30 fps पे रिकॉर्ड की गई थी। नेक्स्ट टाइम से 1080p 60 fps में रिकॉर्डिंग होगी। एंजॉय द शो। तो इधर यहाँ पे सबसे अमेजिंग पार्सल है फ्रॉम Amazon। आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं Moano au-A04 कंडेंसर माइक्रोफोन। यहाँ पे थोड़ी बहुत डिटेल्स दी हुई है। बेसिकली दिस इज अ प्लग एंड प्ले माइक्रोफोन जिसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। यहाँ पे थोड़े बहुत इसके स्पेसिफिकेशन एंड डिटेल्स दी हुई हैं। एंड लेट्स ओपन द बॉक्स। तो हम जैसे ही बॉक्स ओपन करते हैं ऑलरेडी बहुत ही अच्छी पैकेजिंग दिख रही है। यहाँ पे सबसे पहले हमको मिलता है विंड स्क्रीन विच इज मेड ऑफ फोम, द पॉप फिल्टर। मूविंग ऑन हमको मिलता है यूजर मैनुअल एंड सम बुलशिट अगेन। जैसे ही हम इस फोम पैकेजिंग को उठाएंगे हमें आगे लुक मिलता है, द लुक ऑफ द माइक्रोफोन इटसेल्फ which is packaged for now। हम इसको बाद में देखने वाले हैं। ये है उसकी केबल which is by the way USB, some sort of USB type A, and we have the shock mount and the main part which is the boom arm stand and some sort of silica gel। ये जो बूम आर्म ऑलरेडी जो हमें दिख रहा है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, एज यू कैन सी प्रीटी स्टर्डी। एंड अब हम माइक्रोफोन को अनबॉक्स करेंगे। ये देखिए इसमें एक ब्रांडिंग दिखती है मोआनो। एंड बाय द वे इसमें ऑलरेडी अंदर एक शील्ड टाइप डाली हुई है क्योंकि मैंने इसके रिव्यूज देखे और बहुत सारे लोग इसे बिना पॉप फिल्टर बिना विंड स्क्रीन के यूज करते फिर भी अच्छे से काम कर लेता है। अब हम इसे प्लग करने वाला है विच इज प्रीटी डैम टफ। जैसे ही अंदर प्लग करेंगे तो एक क्लिकिंग साउंड आएगी। अब हम इसका सेटअप करने वाला है। तो अगर बूम आर्म को माउंट से अटैच करना है तो फिर सबसे पहले इसको थोड़ा लूज करना पड़ेगा। उसके बाद बूम आर्म को अंदर डाल के उसको टाइट कर सकते हैं एज यू कैन सी रिस्पेक्टिवली। अब ये सीधा डेस्क से अटैच हो सकता है। अब शॉक माउंट को अटैच करने के लिए हमें सबसे पहले माइक्रोफोन को शॉक माउंट से अटैच करना पड़ेगा विच कैन बी डन बाय सो। बाय द वे शॉक माउंट को ऐसे माउंट कीजिएगा क्योंकि ये यूनी डायरेक्शनल माइक है। तो उससे क्या होने वाला है कि जहाँ पे मोआनो का ब्रांडिंग है उस साइड से ही आपकी आवाज़ अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड होने वाली है। उसके पीछे से मोस्टली अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड नहीं होने वाली है। नाउ वी विल जस्ट अटैच द शॉक माउंट लाइक सो। और मेरे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में इतना अच्छा ये शॉक माउंट और बूम आर्म का अटैचमेंट आया नहीं है। इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के बाद भी मैं बहुत सारे इश्यूज फेस कर रहा हूँ बट इट इज़ व्हाट इट इज। अब हम अटैच कर देते हैं द विंड स्क्रीन एंड देन द पॉप फिल्टर। And there it is, it's done. Moving on to the testing। मैं ये साउंड हाल फिलहाल मेरे हेडसेट विच इज रेडगियर कॉस्मोस 7.1 हेडसेट इंटीग्रेटेड माइक रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एंड नाउ वील स्विच टू द Moano au-A04 कंडेंसर माइक। So this is what you're going to be hearing from the Moano au-A04 condenser mic with pop filter and the wind screen। इसे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ 58 वॉल्यूम पे जो विंडोज सेटिंग्स में होता है। और ये थोड़ी सी सेटिंग्स बदलने के बाद this is the result that you're going to be getting with pop filter and wind screen। pop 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 जैसे कि देख सकता है पॉप फिल्टर के साथ कम पॉप्स हर्ट हो रहे हैं। So this is the result you're going to be getting with just the wind screen। जैसे कि आप देख सकते हैं क्वालिटी अभी भी क्लियर है, लेकिन अगर हम पॉप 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 करेंगे तो फिर डिफरेंस पता चलेगा।
and this is the result you're going to be getting with no windscreen or the pop filter. and already इसके अंदर कोटिंग की हुई है, तो फिर मुझे नहीं लगता थोड़ी सी भी दिक्कत आने वाली है. अब टेस्ट करते हैं द पॉप्स. पॉप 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 पॉप. ऑब्वियसली मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसे विंड स्क्रीन और पॉप फिल्टर के साथ यूज़ करें. So yes, this was the review of the Moano au-A04 condenser microphone, which is pretty damn awesome as I said in the beginning of the video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो फिर प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा एंड ऐसे awesome वीडियोस देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब कीजिएगा. अगर आपको ये स्पेसिफिक माइक्रोफोन परचेस करना है तो फिर लिंक्स आर इन द डिस्क्रिप्शन. प्लीज़ उसे यूज़ करके इसे बाय कर लीजिए. एंड टिल द नेक्स्ट वीडियो कम्स, गुड बाय.